from the top. And I'm hating the slack, couple man slide around like the hate in the gaff. Please stop talking that trash, cause the vibes in the front all the way to the back.
सारा देश फिरंगियों के फेरों में फंस गया था बाबू। जब हमारा समूचा देश फिरंगियों के फेरों में फंस गया था, रंग दे बसंती चोला के एक आवाहन पर टोले के टोले उमड़ाते थे और इनकलाब के नारा पर हमारे नसों के अंदर खून रहा दौड़ रहा वक्त पांच पांच लीटर तूफान पैदा करता रहा था। और ये तूफान ब्रिटिश शासन के जड़ों को हिलाकर रख देता था। तब देश के प्रति खुद को समर्पण कर देना, फांसी पर चढ़ जाना, जो व्यक्ति देश की सेवा में अपने आप को आत्मसमर्पण करता था वो अपना सौभाग्य समझता था। उस समय अपने सच्ची देशभक्ति को प्रदर्शित करने का एकमात्र एक कसौटी था आत्मसमर्पण। लेकिन आज हम लोग सौभाग्यशाली हैं कि हम लोग आजाद भारत में पैदा हुए। आज हमारा देश बलिदान नहीं मांगता है, सूर्य पे चढ़ने के लिए नहीं कहता है। मेरे विचारों में अगर हर भारतीय नागरिक अपने कर्तव्यों का निर्वहन पूरी लगन ईमानदारी और कर्तव्य निष्ठ होकर करे तो सच्ची देशभक्ति उसकी वही है। हम अपनी दुश्मन के जान को भी अपनी जान कहते हैं, हम अपने दुश्मन के जान को भी अपनी जान कहते हैं, इस फौलादी मिट्टी को ही हिंदुस्तान कहते हैं, हिंदुस्तान कहते हैं। मैं मयंक यादव आप सबको इस गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। आप सभी गणमान्य व्यक्ति इस जगह पे उपस्थित होके हमारे पर्व को और गौरवशाली और भाग्यशाली बनाने के लिए मैं आज अपने लोकतंत्र के बारे में बोलना चाहता हूँ। हमारा लोकतंत्र जब जनता के दबाव में रहेगा तो वो स्वर्ग की तरफ जाएगा। अगर लोकतंत्र ही जनता को दबाने लगे तो ये बैल की तरह जनता इधर उधर भटकेगी, इधर उधर भटकेगी। पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि आजादी की कीमत वही जान सकता है जो कभी गुलामी किया हो। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम लोग इतने भाग्यवान हैं कि इस भारत के धरती पर हमने पैदा होकर अपने गौरव और सम्मान को बढ़ाने का मौका प्राप्त किया है। आज मैं युवा के बारे में कुछ कहना चाहता हूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ कि युवा हमारे देश में 70 करोड़ है, पर उसमें कुछ युवाएं बस उठते हैं और कुछ नहीं उठते। यही हमारे देश की सबसे शक्तिशाली चीज है कि हमारे देश में सबसे ज्यादा युवा है। हम लोगों को समझ सको तो, हम लोगों को समझ सको तो समझो दिलबर जानी, जितना भी तुम समझोगे उतनी होगी हैरानी। हम लोगों को समझ सको तो समझो दिलबर जानी, जितना भी तुम समझोगे उतनी होगी हैरानी। अपनी छतरी तुमको दे दे कभी जबर से पानी, कभी नए पैकेट में बेचे तुमको चीज पुरानी। फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी। थोड़े अनाड़ी है थोड़े खिलाड़ी, रुक रुक के चलती है अपनी गाड़ी। थोड़े अनाड़ी है थोड़े खिलाड़ी, रुक रुक के चलती है अपनी गाड़ी। हमें
प्यार चाहिए और कुछ पैसे भी, हम ऐसे भी हैं, हम हैं वैसे भी। हम लोगों को समझ सको तो समझो दिल भर जानी, उल्टी सीधी जैसी भी है अपनी यही कहानी, थोड़ी हम में होशियारी है थोड़ी है नादानी, थोड़ी हम में सच्चाई है थोड़ी बेईमानी। सदा चाहे जान मेरी ये रहे ना रहे, ए मेरी जमी अफसोस नहीं जो तेरे लिए सो दर्द से महफूज रहे, तेरी आन सदा चाहे जान मेरी ये रहे ना रहे। तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरी नदियों में बह जावा तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। थैंक यू कोई दीवाना कहता है कोई पागल समझता है, मगर धरती की बेचैनी को बस बादल समझता है। तुम मुझसे दूर कैसे हो, मैं तुमसे दूर कैसे हूँ, ये तेरा दिल समझता है या मेरा दिल समझता है। मोहब्बत एक एहसासों की तो पावन कहानी है, कभी कभी रात दीवाना था कभी मेरा दीवानी है।
यहाँ सब लोग कहते हैं मेरी आंखों में आंसू है, यहाँ सब लोग कहते हैं मेरी आंखों में आंसू है, जो तू समझे तो मोती है, न समझे तो ये पानी है, मेरी चाहत को दुल्हन तू बना देना मगर सुन ले, मेरी चाहत को दुल्हन तू बना लेना मगर सुन ले, जो मेरा हो नहीं सकता वो तेरा हो नहीं सकता, जो मेरा हो नहीं सकता वो तेरा हो नहीं सकता। थैंक यू। कोई मारे ना यहाँ अपनी भी थोड़ी अदा थोड़ा अंदाज है, ऐसे है चाहे वैसे है, अरे जो भी है जैसे है खुद पे हम नाज है, जाने ना हमको ये जमाना, चाहो तो हमको आजमाना, यार बाज हम चाल साज हम इश्क बाज दिल वाले, कहते हैं हमको प्यार से इंडिया वाले, छूटे दिल के तार से हमको प्यार से इंडिया वाले।